आइए दोस्तों, आज हम सीखते हैं एक्सपोनेंट एंड सेट्स का क्वेश्चन। देखिए, अगर रूट का कंटिन्यूटी अनंत तक जाता है और एक ही वैल्यू को बार बार लिखा जा रहा है तो इसका मान कैसे निकलेगा। तो देखिए, इसके बीच का साइन कैसा है, प्लस है। तो दिए गए संख्या को ऐसे दो फैक्टर में तोड़िएगा कि गुणा करने पे 30 आए और दोनों फैक्टर में अंतर 1 का आना चाहिए। तो आप 30 को क्या लिख सकते हैं, 6 पचे 30, 6 गुना 5, गुणा करने पे 30 हो और दोनों फैक्टर में अंतर 1 का आना चाहिए। अब देखिए, बीच का साइन अगर प्लस होता है तो आंसर हमेशा बड़ा वाला देना है और माइनस रहने पे आंसर छोटा वाला देना है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, 6 हो जाएगा।